सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल स्टेनो हिंदी डिक्टेशन को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए। नमस्कार दोस्तों, चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है। आज की टाइपिंग डिक्टेशन की स्पीड है 40 शब्द प्रति मिनट। ओके, लेट्स स्टार्ट। डिक्टेशन शुरू होगी 5 सेकंड बाद। स्टार्ट। देश भर में मकान, फ्लैट आदि के नाम पर ठगी को रोकने के लिए केंद्र सरकार ने रियल एस्टेट विधेयक के अंतर्गत एक नियामक इकाई स्थापित की है जो उन बिल्डरों पर नकेल कसेगी जो इमारतें बनाने में नियमों का उल्लंघन करते हैं। खास बात यह है कि वर्तमान में अंडर कंस्ट्रक्शन और आने वाले सभी प्रोजेक्ट्स इस कानून के अंतर्गत आएंगे। पैराग्राफ। यह विधेयक रियल एस्टेट नियामक प्राधिकरण के साथ रियल एस्टेट परियोजनाओं और रियल एस्टेट एजेंटों के पंजीकरण के जरिए उपभोक्ताओं के लिए प्रमोटर्स द्वारा आवश्यक खुलासा करना सुनिश्चित करता है। इस विधेयक का उद्देश्य रियल एस्टेट में संस्थागत पारदर्शिता और जिम्मेदारी द्वारा रियल एस्टेट क्षेत्र में उपभोक्ताओं का विश्वास बहाल करना तथा आवासीय लेन देन जिससे पूंजी और वित्तीय बाजार में इस क्षेत्र की पहुंच और बढ़े। इस विधेयक से परियोजना के प्रभावी कार्यान्वयन, पेशेवर तरीके और मानकीकरण के जरिए व्यवस्थित तरीके के इस क्षेत्र की वृद्धि को बढ़ावा मिलेगा। विधेयक की प्रमुख विशेषताएं निम्नलिखित हैं। पहला, यह सभी व्यावसायिक और आवासीय रियल एस्टेट परियोजनाओं पर
लागू होगा। अंडर कंस्ट्रक्शन एवं 2016 में कंप्लीट प्रोजेक्ट पर लागू होगा। पैराग्राफ 2 रियल एस्टेट बिल्डरों और रियल एस्टेट एजेंटों को प्राधिकरण के साथ पंजीकरण कराना अनिवार्य होगा। पैराग्राफ 3 सभी पंजीकृत परियोजनाओं का पूर्ण विवरण प्राधिकरण को देना होगा, जिसमें प्रमोटर, परियोजना, लेआउट, योजना, भूमि की स्थिति, मंजूरियां, समझौते, रियल एस्टेट एजेंटों, ठेकेदारों, वास्तुकारों और इंजीनियरों आदि के बारे में विस्तृत जानकारी शामिल है। पैराग्राफ 4 परियोजना को समय पर पूरा करने में इसकी निर्माण लागत के लिए एक अलग बैंक खाते में विशेष राशि जमा करना होगा। पैराग्राफ 5 न्यायिक अधिकारियों और अपीलीय ट्राइब्यूनल के जरिए वाद विवाद 60 दिन के भीतर निपटाने होंगे। पैराग्राफ 6 न्यायालयों में विधेयक में परिभाषित मुद्दों को उठाने पर प्रतिबंध, हालांकि उपभोक्ता अदालतों में रियल एस्टेट के मामलों पर सुनवाई हो सकती है। पैराग्राफ 7 प्रमोटर उपभोक्ता की सहमति के बिना योजना और डिजाइन में बदलाव नहीं कर सकेंगे। पैराग्राफ 8 नगर निकाय व अन्य प्रशासनिक कार्यालयों से मंजूरी लिए बगैर बिल्डर प्री लॉन्च प्रोजेक्ट के विज्ञापन नहीं दे सकेंगे। पैराग्राफ 9 बिल्डर प्रोजेक्ट के ब्रोशर और विज्ञापन में जो वादे करता है, अगर उसे पूरा नहीं किया तो 3 से 5 साल की जेल हो सकती है। पैराग्राफ 10 बिल्डर अगर कोई डेविएशन करता है तो 5 साल के भीतर अगर कोई जुर्माना ठोका जाता है तो वह बिल्डर वहन करेगा, उपभोक्ता नहीं। पैराग्राफ 11 कंप्लीशन सर्टिफिकेट सीसी और ऑक्यूपेंसी सर्टिफिकेट
ओसी देने की जिम्मेदारी बिल्डर की होगी। पैराग्राफ 12। वर्तमान में बिल्डर बिल्ट अप एरिया बताते हैं, कारपेट एरिया नहीं। अब डीड में कारपेट एरिया लिखना अनिवार्य होगा। स्टॉप। दोस्तों, डिक्टेशन की प्रैक्टिस लगातार करते रहिए जिससे आप अपनी टाइपिंग की स्पीड को बढ़ा सकें। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज इसको लाइक भी कर दीजिए और शेयर भी कर दीजिए। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है दोस्तों, तो सब्सक्राइब कर लीजिए जिससे आपको लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाएगी। थैंक यू सो मच।